सूजी के अप्पे बनाने के लिए कटोरी सूजी लेंगे और उसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज, कटी हुई धनिया, कटी हुई हरी मिर्च, टमाटर, गाजर। इस तरीके से डालने के बाद इसमें कटोरी दही डालेंगे और डाल देंगे इसमें थोड़ा सा सोडा, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, 1/4 चम्मच सोडा डालेंगे और नमक डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे। इस तरीके से थोड़ा पानी डाल के हम जो है इसको चलाएंगे, इस तरीके से मैश करें। हींग, जीरा और राई का तड़का लगा देंगे और फिर 10 मिनट के लिए इसको रेस्ट पे रख देंगे। फिर एक पैन लेंगे, पे पैन रख देंगे और उसके बाद जो है हम निकालेंगे इसको, जो है इनो डालेंगे और जो है पैन में थोड़ा सा तेल लगाएंगे। इस तरीके से गैस को स्लो रखेंगे और इस तरीके से अप्पे को सेट कर देंगे, ढक देंगे 10 मिनट के लिए, उलट पलट करेंगे इस तरीके से इसमें तेल लगा के। फिर हमारे जो है 5 मिनट बाद इसको निकाल लेंगे। इस तरीके से बनके तैयार हो जाएंगे, चटनी के साथ सर्व करेंगे।